यह पक्षी पानी के अंदर अपने अंडे रखने के लिए सुरक्षित जगह खोज रही होती है। तभी इसके अंडे बार बार ऊपर चले जा रहे होते हैं। तभी यह सीप को पत्थर समझ लेती है और उसके मुंह के अंदर अपने अंडे रख देती है। तभी वो सीप अपने मुंह बंद करता है तो उसके एक पैर फंस जाते हैं उसी में। तभी वो पक्षी सीप को बाहर लेके आती है। तभी वो सीप के ऊपर अपने चोंच से मारने लगती है और सीप अपना मुंह खोलता है और उसका गर्दन भी दबोच लेता है। फिर जब सीप मुंह खोलता है तो उसमें पत्थर लाकर रख देती है, फिर एक कांटा सा लाकर रख देती है। फिर जैसे कांटा चुभता है उसके मुंह में मिर्चा रख देती है। मिर्चा रखने के बाद वो मुंह खोद लेता है और अपने अंडे को निकाल लेती है। अंडे निकालने के बाद एक बहुत बड़ा मिर्च रख देती है उसके मुंह में और सीप वहां से तुरंत भाग जाता है। इस बहादुर पक्षी के लिए एक लाइक तो बनता है।